आजकल हमारे वतन अज़ीज़ मुल्क पाकिस्तान को हर तरफ से सैलाबों ने घेरा हुआ है। इन हालात में हमें ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह की तरफ रुजू करने की ज़रूरत है। इसी हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मरवी एक दुआ शेयर करने लगा हूँ, जो सैलाब जैसी आफत से हिफाजत के लिए है। हज़रत आयशा बिनते कुदामा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी है, फरमाती हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये दुआ मांगते हुए सुना, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन शर्रिल आमयैनी। तर्जुमा इसका ये है, ए अल्लाह, मैं दो अंधी आफतों के शर से तेरी पनाह मांगता हूँ। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि वो दो अंधी आफतें, दो अंधी मुसीबतें कौन सी हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सैलाब और काटने वाला ऊँट। इस दुआ का कसरत से विर्द कीजिए, अल्लाह की तरफ ज़्यादा से ज़्यादा रुजू कीजिए, अपने गुनाहों की ज़्यादा से ज़्यादा माफ़ी मांगिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारा हामी और नासिर हो।